आजकल हर कोई गले में दर्द, बुखार, थकान आदि से परेशान है। इसका कारण जलवायु परिवर्तन है। ये प्रदूषण के कारण है, जिससे बीमारियां फैल रही है। ये 1-2 महीने तक चलने वाली लंबी खांसी में बदल जाती है। डॉक्टर द्वारा बताई गई दवाइयां लेने के बाद भी खांसी बनी रहती है। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो गई है और शरीर को ठीक होने में काफी समय लग रहा है। तो हम प्राकृतिक उपचारों का उपयोग करके इसका इलाज कैसे करें? हमारे पास आपके लिए कुछ घरेलू उपचार है जो आपकी खांसी के इलाज के लिए आयुर्वेद द्वारा सिद्ध है और आपके सामान्य जीवन में वापस जाने में मदद करता है। तो ये रहा शहद और अदरक की चाय। अदरक और शहद प्राकृतिक रूप से हमारे पर्यावरण में पाए जाते हैं। ताजे अदरक के कुछ टुकड़ों को पानी में कुछ मिनट तक उबालें। फिर चाय को छान लें और इसमें एक बड़ा चम्मच शहद मिलाएं। सर्वोत्तम परिणामों के लिए इस चाय को दिन में 2 से 3 बार पिए। यह प्राकृतिक उपचार आपकी खांसी को शांत करने में आपकी मदद करेगा। हल्दी वाला दूध। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और ये बहुत मददगार होते हैं। आपको बस इतना करना है कि 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएं। सुनिश्चित करें कि आप इसे सोने से पहले पिए। इसे नियमित रूप से पीने से आपको नींद आने में मदद मिलेगी और आपको ठीक होने में भी मदद मिलेगी। इस दूध को इसके रंग के कारण गोल्डन मिल्क भी कहा जाता है। लहसुन भी खांसी के इलाज में मदद करता है। हाँ, इस उपाय के लिए लहसुन की एक कली के साथ दूध उबालें और फिर उसमें 1 चुटकी हल्दी मिलाएं। यह सूखी खांसी के लिए एक आदर्श उपचार है क्योंकि यह आपके गले को ठीक करने और आराम देने में मदद करता है। तुलसी भी बहुत उपयोगी होती है। तुलसी के कुछ ताजे पत्तों को कुछ मिनट के लिए पानी में उबालें। चाय को छान लें और इसमें एक बड़ा चम्मच शहद मिलाएं। बेहतर फायदे के लिए इस चाय को दिन में 2 से 3 बार पिए। ये आपकी खांसी का इलाज करने में मदद करेगा और आपको काफी राहत मिलेगी। खारे पानी के गरारे, ये भी एक बहुत ही उपयोगी उपाय है। 1 कप गर्म पानी में नमक डालकर 30 सेकंड तक गरारे करें। फिर पानी को थूक दें। ऐसा नियमित रूप से करने से आपको कफ से छुटकारा पाने में मदद मिलेगी और आपके गले को आराम मिलेगा। कुछ मिनटों के लिए मुलेठी की कुछ टुकड़ों को पानी में उबालें। चाय को छान लें और इसे पी लें। यह आपको खांसी का इलाज करने में मदद करेगा, इसलिए इसे दिन में 2 से 3 बार पिए। भाप भी ले। ये आपके सीने से सारा कफ साफ करने में मदद करेगा। नियमित भाप लेने से आपको खांसी को मात देने में मदद मिलेगी। अपनी खांसी के इलाज के लिए इनमें से किसी भी प्राकृतिक उपचार का प्रयोग करें।